ये देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। वाह, एनिमल भर के लाया है ट्रैक्टर, और ये वाला ट्रैक्टर भी एनिमल भरे हुए है। ओ, ये तो मंकी भरे हुए हैं और केले भी हैं इसमें संग में। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, मुझे लगता है आज यहाँ पर सारी गाड़ियाँ तो गायब हो गई हैं। और यहाँ पर देखो कितना अच्छा छोटा घर आ गया। वाह, वेरी नाइस। मुझे लगता है अब यहाँ पर एनिमल लैंड बनेगा। चलो एनिमल लैंड बनाते हैं, जल्दी से इन गाड़ियों को ले चलो। चलो चलो चलो। पिप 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 पिप। चलो चलो, ट्रॉली में सारे एनिमल को निकाल के रख दो। ओके, नाइस, वेरी नाइस। ओके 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 ओके। चलो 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 चलो, ट्रैक्टर तो चला गया। ओह, दूसरा ट्रैक्टर भी आ गया। वाह, वेरी नाइस। इसमें भी एनिमल भरे हुए हैं। ओह, ये क्या, ये तो बैग हो गया एनिमल। इसमें हाथी है इसलिए ज़्यादा वजन है इसमें। चलो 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 चलो, इसको भी यहाँ से उठा के रख देते हैं। वाह, वेरी नाइस। यहाँ तो एनिमल्स ही एनिमल्स हो गए। वाह, ये देखो, वेरी नाइस। ओह, हाथी, वेरी नाइस। चलो चलो, ट्रैक्टर को वापस ले चलते हैं। ओके ओके, मंकी ट्रक आ रहा है, मंकी ट्रक। ओके बच्चों, मंकी ट्रक आ रहा है, वेरी नाइस। अपने केले के संग आ रहा है। यहाँ पर इसका घर है, यहाँ पर ये मंकीज रहेंगे। चलो चलो, मंकीज को निकाल लेते हैं जल्दी से। ओके, 1 मंकी, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो डंपर, अपने घर पे जाओ वापस। वाह, यहाँ देखो कितने सारे मंकी की फौज, और उनके केले भी हैं। चलो केले को यहाँ रख देते हैं उनके पेड़ पर खाने के लिए। वेरी नाइस। ओके ओके, वेरी नाइस मंकीज। चलो तुम भी अपने पेड़ के घर पे जाओ, यहाँ पर बैठो और केला खाओ। तुम यहाँ पे लटक जाओ, इस मंकी को यहाँ लटका देते हैं। वेरी नाइस। चलो चलो, इस मंकी को भी लटका देते हैं। वेरी नाइस। देखो मंकीज लटक गए बच्चों, वेरी नाइस। ओके ओके, वेरी नाइस। सारे मंकी को यहाँ पर रख दो, वो अपने घर पर चले जाएंगे। वेरी नाइस। ओके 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 ओके, एक मंकी को यहाँ पर रख देते हैं जानवरों के बीच, ताकि ये जानवर लड़े नहीं आपस में, ये इसे संभाले रहेगा। चलो चलो, अब यहाँ पर एक छोटा पुल बनाते हैं इनकी बाउंड्री। हमारा सामान तो आ चुका है, देखो इतने सारे ईंट्स आ गए छोटे छोटे। चलो जल्दी से यहाँ पर बाउंड्री बनाएंगे, जिससे एनिमल हमारे भागे नहीं। ओके ओके ओके, यहाँ पर इसको पलट देते हैं। नाइस। ओके, चलो चलो चलो। ओ, एक तो गिर गया, यहाँ पर रख देते हैं उठा के। वेरी नाइस। देखो देखो बच्चों, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करो। वाह, देखो ट्रैक्टर भी बहुत सारे ईंटें लेके आ रहा है। ओके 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 ओके, चलो चलो ट्रैक्टर, तुम इधर से चलो। ओके ओके, पलट दो यहाँ पे। वेरी नाइस, पलट दो। ओके, वेरी नाइस। यहाँ तो बहुत सारी ईंटें आ गए। चलो जल्दी से मैं इसको यहाँ पे बना लेता हूँ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। वाह, देखो बच्चों यहाँ पर कितने अच्छी तरीके से हमारा बाउंड्री बन रहा है। चलो जल्दी से बना लेते हैं। आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करो, नए नए खिलौने देखने को मिलेंगे आपको। वेरी नाइस। यहाँ पर ये बच गए, चलो इनको इधर भी लगा देते हैं, जिससे हमारा रोड भी अच्छा लगे। वेरी नाइस। ओके ओके, नाइस नाइस, वेरी नाइस। चलो पीछे भी लगा देते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। वाह, देखो कितना सुंदर लग रहा है बच्चों। चलो आज के लिए इतना ही, बाय बाय बच्चों। चैनल सब्सक्राइब करो, बाय बाय। वेरी नाइस।